हमारे घरों में छोटी छोटी बीमारियां जैसे सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, क्या करें जी? तो बहुत अच्छी दवा हल्दी का दूध पियो, हल्दी का पानी पी लो, पानी बॉईल करो, हल्दी डाल के चाय की तरह से पी लो। हल्दी का दूध तो हम सभी जानते हैं, सर्दी ठीक करता है। खांसी हो जाए, सर्दी के साथ खांसी हो जाए तो आदि माने अदरक का रस ले लो, थोड़ा पान का रस ले लो, दोनों बराबर मात्रा में मिलाओ, हल्का गर्म करो, शहद मिला के पी लो। ये खांसी को ठीक कर देता है।